हाय गाइस, आज मैं शेयर कर रही हूँ सिया का एक सीक्रेट प्रोटेक्शन हैक जो सिया के नानी ने उसके लिए स्पेशली बनाया है। सो टचवुड न्यूबॉर्न से लेके अभी तक सिया को एक भी बार कोल्ड या कफ नहीं हुआ है। तो सबसे पहले एक कढ़ाई गैस पर रखो, उसमें 1 कप अजवाइन 10 से 12 लौंग डालकर लो फ्लेम पर हल्का ड्राई रोस्ट करो। जैसे ही अरोमा आ जाए गैस ऑफ करो और ठंडा होने दो। फिर एक सॉफ्ट कॉटन कपड़े में बांधकर छोटी सी पोटली बना लो और बेबी के पास रख दो। डायरेक्ट स्किन पर नहीं रखना है, बस हमेशा बेबी के आसपास ही रखना है। सिंपल सा नानी का नुस्खा एंड बेबी नेचुरली प्रोटेक्टेड। सेव दिस फॉर योर बेबी। सी यू इन द नेक्स्ट रील।